चुड़ैल तू रास्ते से हट जा, नहीं तो आज तो मारी जाएगी। देख नहीं रही आज मेरा दोस्त मेरे साथ तोता है। चुड़ैल डर जाती है और उन दोनों को देखती है। चुड़ैल तलवार से उन दोनों पर वार करती है। तभी तोता सतर्क हो जाता है। चिड़िया बोलती है, अगर जान की भीख चाहिए तो भाग जा यहाँ से। और तोता उस पर बंदूक से फायर कर देता है। चुड़ैल गुस्सा हो जाती है और तोता फिर उस पर फायर करके उसे मार देता है। दोनों एक दूसरे को गुड नाइट बोलते हैं और वापस घर चले जाते हैं। लेकिन चुड़ैल अभी जिंदा रहती है, वो मरी नहीं रहती है।